नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी भयंकर खांसी से परेशान हैं, हर दवाई खा चुके हैं पर खांसी और कफ की समस्या से बहुत परेशान हैं, ठीक नहीं हो रहा, तो इस नुस्खे को अपनाएं। 3 दिन में भयंकर से भयंकर खांसी और कफ की समस्या समाप्त हो जाएगी। इसके लिए आपको अदरक को कद्दूकस करके उसका रस निकालना है। 2 चम्मच अदरक का रस, उसमें थोड़े सा शहद और काली मिर्च मिला के हर 3 टाइम खाएं। 3 दिन के अंदर आपको आराम आ जाएगा। हाय दोस्तों, आप ये हल्दी देख रहे हो। जिस किसी के भी गले में खराश है तो वह शहद के साथ हल्दी मिलाकर एक कप में पीएंगे तो उनकी खराश बिल्कुल दूर हो जाएगी और गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपका गला लगा हो तो आप हल्दी का सेवन जरूर करें दूध के साथ। नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी भयंकर खांसी से परेशान हैं, हर दवाई खा चुके हैं पर खांसी और कफ की समस्या से बहुत परेशान हैं, ठीक नहीं हो रहा, तो इस नुस्खे को अपनाएं। 3 दिन में भयंकर से भयंकर खांसी और कफ की समस्या समाप्त हो जाएगी। इसके लिए आपको अदरक को कद्दूकस करके उसका रस निकालना है। 2 चम्मच अदरक का रस, उसमें थोड़े सा शहद और काली मिर्च मिला के हर 3 टाइम खाएं। 3 दिन के अंदर आपको आराम आ जाएगा। हाय दोस्तों, आप ये हल्दी देख रहे हो। जिस किसी के भी गले में खराश है तो वह शहद के साथ हल्दी मिलाकर एक कप में पीएंगे तो उनकी खराश बिल्कुल दूर हो जाएगी और गला बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपका गला लगा हो तो आप हल्दी का सेवन जरूर करें दूध के साथ।